हे गाइस, मेरा भी अभी नॉब देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी नार्जो 50A प्राइम के बारे में। वही आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिर तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लिए लीजिएगा। तो गाइस बिना डिमस कर यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप आएगा देखिए सिस्टम सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आपको देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए नीचे में जीबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ओपन दिया आता है तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा भी ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। यानी अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।